दोस्तों सर्दी की जो भी सीज़न है उसके अंदर ज़्यादातर देखें तो कभी कभी कफ़ की प्रॉब्लम हो जाती है। इसके अंदर अलग अलग प्रकार के कफ़ होते हैं, वो ड्राई हो या फिर बलगम जैसा अगर कफ़ हो तो उसके अंदर कौन सी सिरप इस्तेमाल की जाती है। आज की वीडियो में बात करेंगे डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन सिरप जो आती है, खास कर खांसी के लिए आती है। लेकिन ये किस प्रकार से काम करती है, किस प्रकार की खांसी है, कौन सी खांसी में, यानी कि ये ड्राई है या फिर बलगम वाली है, किस प्रकार की खांसी में ये काम करती है, कैसे करती है, इसका डोज क्या है, क्या साइड इफेक्ट्स हो सकती है, सब कुछ इसी वीडियो में जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ऋषि पटेल, आप देख रहे हैं चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं मेरे हाथ में डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड सिरप आईपी इंडियन फार्माकोपिया। ये बाजार में दोस्तों आपको प्लेन डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन वाली शायद नहीं मिल सकती, लेकिन कॉम्बिनेशन के साथ मिलती है, जैसे कि सीपीएम है या फिर फिनालेप्रिन है। तो कॉम्बिनेशन में बाजार में आपको मिलती है ताकि मल्टी इसका इस्तेमाल हो सके, वो कफ हो या सर्दी जुकाम हो, सबके अंदर काम करती है। तो आज की बात करेंगे डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, जो उसका मेन कंटेंट है, जो कफ ड्राई कफ जो होता है उसको निकालने के लिए, जो कफ को मतलब निकालता नहीं है, कफ सिरप है, लेकिन उसको सप्रेस करता है, यानी कि दबा देता है कफ को। ड्राई कफ है वो निकलता नहीं है कभी भी, उसको एक प्रकार का इसका मैकेनिज्म एक्शन भी इसी प्रकार के कि जो कफ है एक प्रकार का सप्रेजेंट एजेंट इसको कहते हैं, कफ सप्रेजेंट एजेंट, एंटीट्यूसिव ग्रुप पे आने वाली मेडिसिन है ये। इसका काम जो मैकेनिज्म एक्शन की बात करें तो एक प्रकार की जो कफ सेंटर जो ब्रेन में होता है, उसको जो कफ की जो एक्टिविटी हो उसको रिड्यूस करता है एक्टिविटी को, ताकि जो कफ है वो निकले नहीं और एक प्रकार का सप्रेस हो जाए, दब जाए। ये इस प्रकार से काम करता है, यानी कि इसकी मैकेनिज्म एक्शन इस प्रकार से। अब इसकी बात करते हैं डोज, तो यहाँ पर देख सकते हैं 13.5 mg है 5 ml के अंदर। तो ये बच्चों के लिए ठीक रहता है। बड़े हैं जो भी एडल्ट, उसके लिए देखें तो 30 mg तक लिया जा सकता है, यानी कि ये 5 ml 10 ml तक का भी लिया जा सकता है, लेकिन आपको डोज देखना पड़ेगा। हर एक बाजार में अलग अलग कंपनी अलग अलग डोज से बनाती है। जैसे 5 ml के अंदर इसके अंदर 13.5 mg इसके अंदर डाला गया, तो हो सकता है कोई दूसरी जो कंपनी हो 5 ml के अंदर इसके अंदर 30 mg भी डाल दे, तो आपको 5 ml पीना है एडल्ट के लिए। बच्चा है तो उसको इस प्रकार से डोज दिया जाता है। 13.5 mg है तो बच्चे के लिए 5 ml दिया जा सकता है। लेकिन बच्चे जो बड़े हैं 6 से 8 साल, उसी के लिए मतलब 4 साल से ऊपर के बच्चे, उसी के लिए दिया जाता है। वैसे तो ये सेफ मानी जाती है, बच्चे छोटे हैं तो भी डॉक्टर की गाइडलाइन के अनुसार दिया जाता है। पेडियाट्रिक अगर प्रिस्क्राइब करते हैं तो ये मतलब इसके कुछ साइड इफेक्ट्स थे ये, जिनके कारण ज़्यादातर इसको सावधानी के साथ लिया जाता है। एडल्ट का डोज मैंने बताया इस प्रकार से 30 mg तक एवरी 6 से 8 घंटे के बाद लिया जाता है। अभी लिया तो 6 घंटे बाद फिर से 2 ढक्कन इसका पिया जा सकता है एडल्ट को। बच्चे के लिए भी इसी प्रकार से है। 15 mg तक दिया जाता है, 13.5 की जगह 15 mg भी दिन में 2 बार दिया जा सकता है, यानी 5-5 ml। बच्चे हैं अगर 4 से 6 साल के तो सुबह शाम दिया जा सकता है। बात करते हैं इसी साइड इफेक्ट्स के बारे में, तो दोस्तों ज़्यादातर इसकी साइड इफेक्ट एक प्रकार सेडेशन आता है, जिनके कारण आपको नींद आती है। इसको स्लीपीनेस एक इफेक्ट इसकी साइड इफेक्ट्स होती है। उसके अलावा डिजीनेस है, साथ में एक प्रकार का कन्फ्यूजन भी जैसा होता है, साथ में किसी को कॉन्स्टिपेशन या फिर रेस्पिरेटरी डिप्रेशन भी ऐसा होता है, किसी को नोसिया वॉमिटिंग ऐसा भी होता है। लेकिन ज़्यादातर इसकी इफेक्ट सेडेटिव है, यानी कि एक प्रकार का आपको नींद आएगी। अगर ज़्यादा डोज में अगर इसको ले लिया जाए तो भी एक प्रकार का सेडेशन इफेक्ट बढ़ जाती है, तो नींद स्लीपनेस जैसा हो जाता है। इसलिए इसका सही डोज में लेना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादातर डॉक्टर इसी को प्रिस्क्राइब 1 हफ्ते तक करते हैं, ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, शॉर्ट टाइम के लिए है। लॉन्ग टाइम अगर लेते हैं तो इसकी हैबिट भी हो सकती है, किसी को हैबिट एडिक्ट भी हो जाते हैं कभी कभी पेशेंट अगर इसको बार बार लेते हैं तो। इसलिए शॉर्ट टाइम के लिए ये, जब कफ की प्रॉब्लम हो तो शॉर्ट टाइम के लिए इसको लेने के बाद बंद कर देना बेटर रहता है। तो ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से मैंने आपको सिरप जो है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन के बारे में डिटेल में जानकारी दी है, उसकी डोजेज, साइड इफेक्ट्स, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और उसके सब कुछ डिटेल में बात की। आशा करता हूं वीडियो पसंद आएगी। कुछ कमेंट है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। मिलते हैं ऐसी नवी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। थैंक्स फॉर वॉचिंग।